हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर मधेश्वर बौद्ध। आप देख रहे हैं महाबोधि इलेक्ट्रो होम्योपैथ चैनल। दोस्तों, आज मैं P4 मेडिसिन लेकर आया हूँ। P4 मेडिसिन 100% प्लांट्स का बना हुआ है। 16 प्लांट्स का P4 मेडिसिन बना हुआ है। ये मेडिसिन किस बीमारी में काम करता है, मैं पहले वो बता दूँ। ये P4 मेडिसिन किसी व्यक्ति का रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो, सांस का प्रॉब्लम हो, पुराने से पुराने क्रोनिक डिजीज़ यानी कि सर्दी हो, जुकाम हो, काफ़ी चेस्ट पेन हो, एलर्जी हो, गला में दर्द हो, गला जो है स्वेलिंग हो गया हो, या मुंह में अल्सर हो, घाव हो, वैसे व्यक्ति को P4 पेक्टोरल्स मेडिसिन ज़रूर लेनी चाहिए। बिल्कुल 100% ठीक हो जाएगा। इस मेडिसिन का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दोस्तों, P4 मेडिसिन आप स्ट्रॉन्ग डोज में भी ले सकते हैं और लिटिल डोज में भी ले सकते हैं, लेकिन लेने के तरीक़ा से पहले मैं बता दूं कि और बहुत सा सिम्टम है, जैसे व्यक्ति खांसते खांसते मूर्छित हो जाना, वैसे व्यक्ति का भी ये मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है। या वैसे व्यक्ति जिसको गला से थूक अंदर नहीं जा रहा हो, काफ़ी तकलीफ़ में हो, काफ़ी पेन हो रहा हो, वैसे व्यक्ति को P4 मेडिसिन देनी चाहिए। ये काफ़ी कारगर मेडिसिन है। या वैसे व्यक्ति जिसको पुराना से पुराना क्रोनिक अस्थमा हो, वैसे व्यक्ति को भी P4 मेडिसिन देनी चाहिए। बिल्कुल शीघ्र ही ठीक हो जाएगी। या वैसे पेशेंट जो थूक निकलने में काफ़ी तकलीफ़ हो रहा हो उसको, वैसे व्यक्ति को स्ट्रॉन्ग डोज दे सकते हैं या लिटिल डोज में। तो आप इसको P4 का गोली में भी दे सकते हैं। अगर P4 गोली आप इसको 1-1 घंटा पे 4 गोली देते हैं तो दिन भर में ही, यानी कि 6 बार भी देते हैं या 7 बार भी देते हैं 4 गोली, तो पेशेंट का बहुत ही आराम मिलेगा और थूक या पानी भी पीना शुरू कर देगा, खाना पीना भी खाना शुरू कर देगा। बिल्कुल आराम मिलेगा P4 मेडिसिन से। तो दोस्तों, P4 मेडिसिन बहुत ही कारगर मेडिसिन है। व्यक्ति जो मुंह के घाव से काफ़ी परेशान हो, ठीक नहीं हो रहा हो, काफ़ी पुरानी क्रोनिक डिजीज हो, या वैसा व्यक्ति जिसका आवाज़ बैठ जाता हो गाना गाते गाते या प्रचार में चिल्लाते चिल्लाते, या वैसे व्यक्ति जो काफ़ी सिंगिंग कर रहा हो, काफ़ी चिल्लाता हो, या प्रचार प्रसार में काफ़ी चिल्लाता हो, तो वैसे व्यक्ति का गला बैठ जाता है, वैसे व्यक्ति को भी P4 मेडिसिन काफ़ी अच्छा काम करती है। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम का कोई भी प्रॉब्लम हो, सारे ऑर्गन में ये मेडिसिन काम करती है। तो वैसे व्यक्ति जिसका रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो, नशा बिल्कुल नहीं करे, बीड़ी सिगरेट खैनी पान पराग ये सब बिल्कुल नहीं लें, शराब बिल्कुल नहीं पिए। ज़्यादातर रेस्पिरेटरी सिस्टम का प्रॉब्लम जो है नशा करने वाले व्यक्ति को होता है, जैसे सिगरेट पीता हो, बीड़ी हुक्का पीना, शराब पीना, वैसे व्यक्ति को रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम, सांस का प्रॉब्लम काफ़ी लोगों में होता है। तो ये था मेरा P4 का यूज कैसे करेंगे, मैं ये थोड़ा बता देना चाह रहा हूँ। स्ट्रॉन्ग डोजेज में अगर लेना है तो स्ट्रॉन्ग डोजेज का मतलब हुआ कि अगर D3 डाइल्यूशन D3 में अगर मेडिसिन है तो डायरेक्ट ऑन टोंग पे 10 बूंद आप ले सकते हैं दिन में 4 बार। बहुत शीघ्र ही ये काम करती है। माउथ में या रेस्पिरेटरी सिस्टम में किसी तरह का प्रॉब्लम है उसमें काम करती है। और लिटिल डोज में भी ले सकते हैं। आप आधा कप पानी, गुनगुने गर्म पानी में आप 20 ड्रॉप डाल करके दिन में 4 बार आप पी सकते हैं। तो ये दोस्तों P4 100% हर्बल है, प्लांट्स का बना हुआ है, कोई साइड इफ़ेक्ट इसका नहीं है। तो ये P4 मेडिसिन
आप कहीं अपने एरिया में होम्योपैथिक डॉक्टर चिकित्सक जो होंगे क्लिनिक में आप जा कर के मेडिसिन ले सकते हैं। घर में ये दवा बिल्कुल रखें। तो ये था दोस्तों P4 का मेडिसिन का यूज। और इसके साथ मैं रखना चाहूँगा, इससे पहले अगर आप नए हैं तो चैनल मेरा सब्सक्राइब कर लेंगे, लाइक शेयर कमेंट बिल्कुल करें। जय भारत, जय विज्ञान, जय संविधान।